भाइयों और बहनों नमस्कार। मौसम चेंज हो रहा है तो बच्चों को बड़ों को बहुत खांसी आ रही है। सोशल मीडिया पर आ रहा है कि आप अदरक का टुकड़ा मुंह में डाल लीजिए जिससे खांसी कम हो जाएगी। लेकिन अगर बच्चे छोटे हैं, बहुत से बड़े भी अदरक का टुकड़ा नहीं डाल सकते मुंह में, तो ये एक चीज़ कर सकते हैं जिसको मैं आपको दिखा रही हूँ। एक अदरक का इतना सा टुकड़ा ले लें और उसको कूट लें। और गैस जलाकर उसमें ये अदरक डाल दें। फिर इसमें पानी डाल दें और इसके बाद इसमें शक्कर डाल दें। फिर इसको चलाते रहें। फिर इसको थोड़ा थोड़ा चलाते रहें। थोड़ी देर में ये शक्कर गल जाएगी और ये चाशनी सी बनने लगेगी बहुत जल्दी। पानी थोड़ा ही डालें, मुझसे थोड़ा शायद ज़्यादा पड़ गया है। और चीनी की जगह आप इसमें गुड़ भी डाल सकते हैं। देखिए पानी खौलने लगा है और बहुत जल्दी ये अदरक इस अदरक को खूब पका लें। थोड़ा सा गाढ़ा होने लगे तो इसको फिर रात को जब बच्चा सोने लगे या बड़े, हम सभी लोग ले सकते हैं, तो रात को सोते समय इसको ले सकते हैं। इसका अगर अदरक ना खाया जाए तो इसकी जो चाशनी है, जो ये चाशनी बन जाएगी, इसको ले सकते हैं। और लेकिन एक बस चीज़ है कि इसको खाने के बाद पानी नहीं पीना है, पानी सुबह ही पीना है। तो आप जब अगर इसको ले रहे हो, बहुत खांसी, ये मेरी आजमाई हुई दवा है, अगर जब आपको खांसी आ रही हो तो सोने से पहले आपको जितना भी पानी वगैरह पीना है आप पी लें, चाहे बच्चा हो चाहे बड़ा हो। फिर आप इसको खा के, इसकी चाशनी खा के, चाहे तो अदरक भी बहुत स्वादिष्ट हो जाता है, अदरक भी खा सकते हैं। और इसको लेके खा लें इसको, इसकी चाशनी, अगर बच्चा बहुत छोटा है तो आप इसकी चाशनी लेके भी उसको चटा सकते हैं। और इसके बाद लेकिन पानी नहीं देना है। सुबह तक अगर आप 1-2 बार करेंगे तो सुबह तक आपको बहुत आराम हो जाएगा। ये देखिए इसकी चाशनी बनने लग गई है। ये देखिए, ये देखिए। इसको आप थोड़ा सा और पका लें। अदरक का जब पूरा सत आ जाएगा तो आप इसको बंद कर दें और ठंडा करके 1 चम्मच में लेकर, अदरक छोड़ दें, 1 चम्मच में लेकर बच्चे या बड़े कोई भी हो इसको खा सकता है और खाने के बाद सो जाए। ये मेरी आजमाई हुई चीज़ है, आप इसको करके देखिए, आपको बहुत फायदा होगा और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है।